हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरा और एक नई वीडियो में। देखिए आज हम लोग स्प्लेंडर बाइक का इसमें दिक्कत ये है कि सिलेंसर बहुत जोर से आवाज़ कर रहा था। आवाज़ करने का कारण ये है कि इसका एक बोल्ट इधर देखिए, एक बोल्ट है जो टूट के अंदर रह चुका है। एक बोल्ट में चल रहा था तो इतना बहुत जोर से आवाज़ इसमें लीक कर रहा था सिलेंसर। इसीलिए हम लोग पूरा हेड खोले और इसमें देख लीजिए सब पार्ट्स खोल के रखे हैं। इधर देख लीजिए सिलेंडर है, साइड रख चुके हैं। और इसको हम जाएंगे अभी लेके उसमें ग्राइंडिंग करा के और नट बोल्ट डलवा के आएंगे और उसके बाद दिखाने वाले हैं आपको फुल वीडियो में कैसे सेटिंग करते हैं और क्या करते हैं। बने रहिए वीडियो के साथ मेरे साथ लास्ट तक। और दोस्तों एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा नया वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। जो टूट के अंदर बोल्ट रह चुका है, अंदर में फंस चुका है, उसको निकालेंगे और निकाल के नया गुना बना के इसमें बोल्ट डालने वाले हैं हम। वीडियो मेरे साथ बने रहें लास्ट तक। दोस्तों गुना इसका ख़त्म हो चुका था। अब नया गुना बना के नट लगा दिए हैं, नट बोल्ट। देखिए मेरा हो चुका है रेडी यहाँ पर। अब फिटिंग करके आपको दिखाते हैं, आवाज़ इसका क्लियर आएगा। आगे बहुत ख़राब आवाज़ आ रहा था। चलिए इसका देखिए अब कितना टूट के रह गया था वहीं पर। देखिए इसका अब बन चुका है गुना। चलिए फिटिंग करते हैं। बोल कंप्लीट फिटिंग कर चुके हैं और आपको वीडियो में दिखा नहीं पाए किसी कारण से। और आवाज़ सुनाते हैं सिलेंसर का, कितना अच्छा आवाज़ आ रहा है। पहले कितना बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। देखिए आवाज़ पहले बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, अभी आवाज़ नहीं आ रहा है। यहाँ से बहुत आवाज़ क्लिक कर रहा था। अभी नट लगा दिए, देख सकते हैं आप।